एक दिखाने लिया वोल्टास बेको का 7.5 के सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। इसका देख सकते लाइनिंग देने के बाद स्पिनिंग नहीं चल रहा है, तो उसका प्रॉब्लम क्या है इसी का आप लोग को दिखाएंगे अभी। देख सकते लीड का जो ये है टूटा हुआ है लॉक इसका साइड का, इसको खुल चुका है पहले से। अभी इसको खोल के दिखाएंगे सॉल्व कैसे किया जाता है। काम बहुत डिट होइছে मिस्त्री। तो जगह नहीं इसका देख सकते हैं ये जो लीड स्विच का ये है इस जगह में टूटने का वजह से ये काम नहीं कर रहा है। ये जो लीड स्विच है, लीड स्विच और ब्रेक दोनों में जाम हो चुका है। ये ब्रेक को सेटिंग करना पड़ेगा, ये लीड स्विच को दोनों को सेटिंग करके चला के एक बार चेक करना है। ये देख सकते हैं इसका लीड स्विच का लीड का जो क्लैंप था वो टूटा हुआ था, तो उस वजह से इसको हम ये में करके ब्रेक को खींच के रख चुका है। ब्रेक को इधर खींचा दिया और ये जो स्विच है लीड स्विच उसको डायरेक्ट करके अभी चला के चेक कर लेंगे। स्पिन को चला रनिंग कर चुका है, इसका डोर लीड का प्रॉब्लम था। तो ये अभी डायरेक्ट करने का बाद जब तक टाइमिंग ऑफ नहीं होगा तब तक उठेगा नहीं, घूम रहा है। ये डायरेक्ट घूम रहा है, ब्रेक काम नहीं करेगा। और ये आपको लीड स्विच जब टूटा हुआ डायरेक्ट करेंगे तो उसको ब्रेक को लगा के फायदा नहीं होगा, लाइन सप्लाई देते रहेगा शॉक होगा। इसको लीड को टूटा हुआ ये स्पिनिंग सही तरीके से हो रहा है। बस से भी चला के एक बार चेक कर लेते हैं, इसको खुला आएगा। इसका देख सकते हो वॉश साइड में साउंड दे रहा था, तो उसका प्रॉब्लम क्या है ये देख सकते हैं। कपड़ा का ये घुसा हुआ है इसमें पल्सेटर में, तो उसी की वजह से जो साउंड आ रहा था, गंदगी की वजह से वॉश साइड में साउंड दे रहा था पल्सेटर से। उसका पल्सेटर खुल चुका है, खुल के इसको देखेंगे क्या क्या कचरा है सबको निकाल देंगे तो ये साउंड गायब हो जाएगा। तो ये साउंड दे रहा है तो ये पल्सेटर को खुल लीजिए, खुल के उसको चेक कर लीजिए।
देख सकते गंदगी कैसा घुसा हुआ है कपड़ा का। इसमें कैसा कोई घुसा रहेगा तो पल्सर का साउंड देगा वो साइड में, तो इसका साउंड का प्रॉब्लम है। स्पिन साइड तो सॉल्व हो चुका है, लेकिन वो साइड का भी अभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये पल्सर का हालत देख सकते हैं, पल्सर दाम में पूरा फुल गंदगी घुसा हुआ है, तो उसको भी वॉश कर लेंगे। ये देख सकते हो उन्होंने कपड़ा धोने की वजह से सब कपड़ा जाके फंसा हुआ था जो गंदगी, तो उसको फुल क्लीन करके चारों तरफ से निकल चुका है। अभी पानी इसको फेंक के पानी दे के एक बार ड्रेनिंग कर देंगे तो इसका प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। इसका देख सकते हैं ऊपर का कवर जो खुल चुका था, खुलने का ये जो ड्रेन बेल्ट है उसको खुलना ज़रूरी है। ड्रेन बेल्ट नहीं खुलेंगे तो इसको ऊपर का कवर टूट जाएगा। कभी भी खुले तो ये ड्रेन बेल्ट खोल लीजिएगा। तो इसको खुला हुआ अभी पानी ड्रेनिंग करने के लिए इसको ये करना पड़ेगा। इसके ड्रेन बेल्ट को लगा दिया, अभी पानी ड्रेनिंग करेंगे। पानी पाइप तो उड़ा जाओ, पानी पाइप तो उड़ा दियो, लेटरखिन उलाब लगे ना। इसमें देख सकते पानी देखे गंदगी ये किया हुआ था, तो पानी को फुल्ली निकाल लेना पड़ेगा। देख सकते गंदगी कितना था, तो उसका पानी देखे उसको जितना गंदगी है सबको निकाल देंगे। ऊपर से फेंकना जो सही रहेगा। सब फुल्ली वॉश हो चुका है, पूरा जो गंदगी था पूरा निकल चुका है। हम इसको फिटिंग कर देंगे। ये होगा अभी इसका पल्सेटर फुल क्लीन करने के बाद में। इसका साउंड जो पल्सेटर में कैसा जमा होने की वजह से जो साउंड आ रहा था किस किस करके, इसी पल्सेटर का साउंड है। कभी भी ऐसे साउंड आ रहा है तो ये पल्सेटर को खोल के चेक कर लीजिए, टाइम का काम नहीं है। अभी चला के इसका साउंड को चेक कर लेंगे, सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ साइड का। अभी देख सकते हैं इसका साउंड गायब हो चुका है, कुछ भी साउंड नहीं है। इसका देख सकते प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो अभी चला के लास्ट इसको चला के एक बार चेक कर लेते हैं इसको। देखें जो साउंड था वो इसका साउंड गायब हो चुका है। स्क्रीनिंग साइड देख लेता हूँ। इसका काम हो गया खत्म। तो वीडियो तो अच्छा लगने से चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब कर दीजिए और फेसबुक में देखो फॉलो कर, कमेंट करके बोलिएगा। इसका प्रॉब्लम जो स्पिनिंग नहीं चल रहा है, स्पिनिंग का और वॉश साइड का साउंड प्रॉब्लम दोनों को सॉल्व करते हुए दिखाया फुल वीडियो में। तो इसको काट नहीं है, वीडियो को लाइक शेयर करके कमेंट करके बोलिएगा कैसे हुआ इसका काम। तो वीडियो का यहाँ मैं ख़त्म।